हे दोस्तों, क्या आप लोग जानते हैं हमारे छींकने की आवाज़ भी पूरी दुनिया में हर जगह अलग अलग तरीके की होती है। जी हाँ दोस्तों, स्नीजिंग साउंड्स डिफरेंट अराउंड द वर्ल्ड। जैसे हम बात करें कुछ इंग्लिश स्पीकिंग कंट्रीज़ के बारे में, तो वो लोग कुछ इस तरह छींकते हैं, अच्छू। और फ्रेंच स्पीकिंग कंट्रीज़ कुछ इस तरह छींकते हैं, अछुम। और जर्मन्स हशी और जैपनीज हक्षू। तो दोस्तों, इंटरेस्टिंग सा और फनी सा फैक्ट जानकर आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में।